स्टेज पर बैठे हुए उलमाए कराम, सामईन कराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जरा सा मिलजुल कर सलाम का जवाब दे दें ताकि पता चले कि आप लोग हैं यहाँ। हाँ, खैरियत से हैं आप लोग? दुरूद पाक पढ़िए तब। सरवरा शाह करीमा दस्तगीरा अशरफा सरवरा शाह करीमा दस्तगीरा अशरफा हुर्मते रूहे पैगंबर एक नजर कुन सोमा मदद नुमा दरहाय बस्तरा ज़िक्ली दे करम कुशा सरवरा शाह करीमा दस्तगीरा अशरफा। पढ़िए दुरूद पाक अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि सलातु व सलाम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मुस्तफा तो मुस्तफा है, मुस्तफा तो मुस्तफा है, जो कहे हो जाएगा। लोहरा वालों एकदम नया कलाम पहुंचा रहा हूं। ये तो पढ़ता है आजमगढ़ जिले में। जी जी, अम्बेडकर नगर वाले भी सुनेंगे, पड़ोसी हैं आपके। पढ़ता हूं, सुनिए। मुस्तफा तो मुस्तफा है, जो कहे हो जाएगा। मुस्तफा तो मुस्तफा है, जो कहे हो जाएगा। अरे आपके जितने गदा है, आपके जितने गदा है, अरे जो कहे हो जाएगा। आपके जितने गदा है, जो कहे हो जाएगा। आपके जितने गदा है, जो कहे हो जाएगा। बहुत सुभान अल्लाह। अच्छा लगा? अच्छा लगा सबको? कह दें एक बार या रसूल अल्लाह। पढ़ता हूं, सुने। मुस्तफा तो मुस्तफा है, जो कहे हो जाएगा। मुस्तफा तो मुस्तफा है, जो कहे हो जाएगा। अब बदर खंदक और वहद में जो सहाबा है शरीक, बदर खंदक और वहद में जो सहाबा है शरीक, बदर खंदक और वहद में जो सहाबा है शरीक। अरे सब ही मकबूले खुदा है,
सब हिम के बोले जो कहे हो जाएगा। सब हिम्मत ले खुदा है जो कहे हो जाएगा। जो कहे हो जाएगा। हज़रात, जो आखिरत में काम आएगी है ना, जहाँ हमेशा रहना है, नेकियां वहाँ काम आएगी। पढ़ता हूँ एक शेर और, कहते मचल कर सुभान अल्लाह। मुस्तफा तो मुस्तफा है जो कहे हो जाएगा। मुस्तफा तो मुस्तफा है जो कहे हो जाएगा। चांद के टुकड़े करेवा बस बुलाए आफताब। आज मौलाना रिजवान साहब की दस्तार बंदी है ना, तो कम से कम इस खुशी में आप हज़रात कहते हैं बस सुभान अल्लाह। हाँ, चांद के टुकड़े करेवा बस बुलाए आफताब। हमारे आका चांद के टुकड़े करते थे और जब चाहते तब जोड़ देते थे, जब चाहते सूरज को बुला लेते थे, है ना? मान रहे ना इस बात को? कह दे सुभान अल्लाह। चांद के टुकड़े करेवा बस बुलाए आफताब। अरे ताजदार अंबिया है, जलसे ईद मीलादुन नबी, फैज़ाने हुजूर मखदूमे सिन्ना, फैज़ाने हुजूर हाफिज़े मिल्लत, नारे तकबीर, नारे रिसालत। बहुत अच्छा। मुस्तफा तो मुस्तफा है जो कहे हो जाएगा। एक शेर और समाप्त कर ले, पढ़ता हूँ सुने, आखिरी शेर पढ़ता हूँ इंशाल्लाह, फिर कभी आप रात को सुनाऊंगा। पढ़ता हूँ सुने, एक बार कहते सुभान अल्लाह। मुस्तफा मुस्तफा तो मुस्तफा है जो कहे हो जाएगा। जितनी चाहे बख्शे वाले नाना की उम्मत हुसैन। जितनी चाहे बख्शे वाले नाना की उम्मत हुसैन। जितनी चाहे बख्शे वाले नाना की उम्मत हुसैन। अरे वो शहीद करे मला, वो शहीद करे बला है जो कहे हो जाएगा। वो शहीद करबला है जो कहे हो जाएगा। मुस्तफा तो मुस्तफा है जो कहे हो जाएगा। जो कहे हो जाएगा।